मेरे पास Oppo A78। इसका डायमंड मैट्रिक्स डिजाइन जो है बैक पैनल में काफी ज्यादा प्रीमियम लग रहा है। इस फोन में आपको मिलेंगे डुअल स्टीरियो स्पीकर्स, एक आपको यहाँ नीचे की साइड और एक यहाँ पर आपको ऊपर की साइड मिलेगा। तो यहाँ पर आपको बड़े बड़े कैमरे मिलेंगे जो कि 50+2 मेगापिक्सल है। फ्रंट में आपको 8 मेगापिक्सल का सेल्फी मिलेगा। 6.4 इंचेस का एक फुल HD प्लस एमोलेड डिस्प्ले यहाँ पर यूज किया जो कि 90 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ आता है। 5000 mAh बैटरी और 67 वोल्ट का सुपर वूक चार्जिंग यहाँ पर यूज किया जो आपके फोन को जल्दी से चार्ज कर देगा। परफॉर्मेंस के लिए यहाँ पर स्नैपड्रैगन 680 का प्रोसेसर यूज किया जो कि इस प्राइस पॉइंट पे काफी सही है। क्या था एंड्रॉइड 13 और ColorOS 13.1 के साथ 8GB प्लस 8GB रैम एक्सपेंशन और 128GB का स्टोरेज आपको मिलेगा। काफी ज्यादा कॉम्पैक्ट और काफी ज्यादा स्लिम और लाइट वेट ये फोन है। 17,499 रुपए इसका प्राइस है।